भर जाता घाव तलवार का, बोली का घाव भरे ना। कहते हैं तलवार का घाव भर जाता है लेकिन जुबान का घाव कभी नहीं भरता। ये जो 3 इंच की जीभ है ना, वही 6 फीट के इंसान को भी खत्म कर सकती है। क्रोध में बोला गया एक शब्द वर्षों के रिश्ते को एक ही पल में राख कर देता है। जब गुस्सा आए तो रुक जाना सीखो, और जब गलती हो जाए तो झुक जाना सीखो। जिंदगी अपने आप आसान हो जाएगी। बोलो हर हर महादेव।